सुबह के 6:45 टेरेस बालकनी में फूल और पौधे के साथ मुलाकात एक अलग ही ताजगी लेके आती है। बाहर निकलते हुए दर्शन हुई सूरज के रोशनी के साथ। सुबह की बाकी आवाज़ के बीच में स्कूल बस स्कूल वैन की आवाज़ सबसे ज़्यादा है। कितने पोल्यूशन होती होगी। नाश्ते में आज थे मूंग दाल की चिल्ला, बहुत हेल्दी है। हस्बैंड के बनाया हुआ सूजी की हलवा और ये गरम गरम चाय को कौन भूल सकता है। आपकी सुबह कैसे गया, फटाफट बताओ।